जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त कहते हैं। वीडियो शुरू करता हूँ हमारा यूट्यूब चैनल मोहम्मद नवाज़ पर लाइक करें, शेयर करें फेसबुक पेज। जना सबसे पहले मैं अपने जानवर दिखाता हूँ जो आज नया जानवर है। जुमेरात का दिन है माशाल्लाह, 2 तारीख है माशाल्लाह। जुमेरात का 2 तारीख पहला महीना 2025 माशाल्लाह। आज ना सबसे पहले मैं अपने जानवर दिखाता हूँ जो है माशाल्लाह। जुमेरात का दिन है, बाकी भी पूरी मंडी की प्लेट में जिस भाई के पास जानवर है वो भी दिखाता हूँ माशाल्लाह। ये देखा जुमेरात का दिन है, कस्टमर मारे खड़े हैं। यासिन भाई के पास भी है और इमरान भाई के पास। इन दोनों से पूछता हूँ कि ये दोनों मेरे पास बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई, क्या हाल इमरान भाई? ठीक हो खैरियत माशाल्लाह। जुमेरात कितने जानवर हैं? 16 जानवर हैं माशाल्लाह। तो काला वाले जानवर से लोग कैसे काला वाले खिलौते कुछ? अच्छा, बाकी आ जाना माशाल्लाह। चले सबसे पहले इस बच्चे से दिखा माशाल्लाह। ये देखिए बिल्कुल प्योर, ये देखिए माशाल्लाह। इसके बिल्कुल प्योर क्वालिटी में माशा देखिए निशान दोनों पास से बिल्ला है माशाल्लाह। दूसरे बात दिखाएँ ज़रा। ये देखिए इसके सिर बुल्लू पर निशान है थोड़ा सा। और इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं इमरान भाई? इसका 65,000। ये देखिए इसकी लेंथ लंबाई देखिए माशाल्लाह 65,000। और ये फाइनल कितने के दे दें? 60,000 60,000 का। मजीद की कमी पेशी इसमें होगी? चलो माशाल्लाह दूसरा जानवर दिखाएँ। ये भी देखिए माशाल्लाह जानवर। और इसकी क्या डिमांड है? इसका 65,000। और ये फाइनल कितने का दे? 60,000 का। मजीद की कमी पेशी? चलो ये यहाँ से शुरू। ये देखिए ये भी दिखाएँ जानवर माशाल्लाह। ऐसे नंबर तो मेरे 16 वाला भी 32 वाला भी चला और इमरान भाई का भी नंबर मैं आपको ले आकर देता हूँ। ये भी मेरे साथ है और यासिन भी दोनों मेरे साथ। और इसकी क्या डिमांड है? इसका 65,000। दोनों पास गुलाबी हैं। इससे सर बुल्लू पर निशान है। ये देखिए लेंथ लंबाई देखिए माशाल्लाह। ये फाइनल कितने का दोगे? 62,000 का। मजीद की कमी पेशी सही। अपना नंबर शेयर करें। 0312 7898 128। ये इमरान भाई का नंबर है। जिस भाई को आप खुद इमरान भाई से भी रब्ता कर सकते। और वैसे मेरा नंबर 32 वाला भी चल रहा है, 16 वाला भी। इन दोनों इनसे भी रब्ता कर सकते। इमरान भाई भी मेरे साथ। और ये देखिए ये थोड़ा ये देखिए निशानों में लाखा जन। और इसकी क्या डिमांड कर इमरान भाई? इसका 60,000। और ये फाइनल कितने का? 55 का। मजीद की कमी पेशी इसमें होगी? कार्गो ऑल पाकिस्तान में फ्री भाई कह रहा है माशाल्लाह। ये बचा इसकी क्वालिटी देखिए माशाल्लाह। ये मुझे बड़ा अच्छा लगा। ये देखिए इसके निशान अच्छे लाखे में आ जाते। ये 5 फेस के दोनों पास निशान एक जैसे। दूसरे ये देखिए इसकी लेंथ लंबाई देखिए। और इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसका 55,000। और ये फाइनल कितने का? 50 का। मजीद की कमी पेशी में होगी? चलो भैया कि माशाल्लाह आगे वाला भी दिखाएं। और इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसका 60,000। और ये फाइनल कितना का? 55 का। मजीद की कमी पेशी इसमें? चलो माशाल्लाह आगे वाला भी जानवर दें। और इस बच्चे की क्या डिमांड कर रहे हैं? इसका भी 55। ये फाइनल कितने का? 52 का। मजीद की कमी पेशी हुई है? चलो ये देखिए इसकी लेंथ लंबाई देखिए। दोनों पास गुलाबी है। दूसरा पासा दिखाइए। और इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं? हाँ इसकी ये भी बच्चा चंगा माशाल्लाह। इसकी क्या डिमांड? 55। और ये फाइनल कितना का? 50 का। मजीद की कमी पेशी चलो आगे वाला भी दिखाएं माशाल्लाह। ये भी गुलाबी बच्चा। और इसके देखिए ये भी बिल्कुल प्योर क्वालिटी में। और देखें बाकी भी ये जानवर होते हैं जो बड़े इनकी भी दिखाता हूँ। बाकी यासिन के पास भाई वो भी दिखाता हूँ आपको। यासिन भाई वो खुलते सामने उसके भी कस्टमर है, उसको भी दिखा रहे हैं। वो भी जानवर दिखाता हूँ। पूरी मंडी के इंचले प्लेट देता हूँ। और इसकी क्या डिमांड है इमरान भाई? इसका 55। ये फाइनल कितने का देंगे? 52 का। मजीद की कमी पेशी इसमें हो ये कि माशाल्लाह। इमरान भाई ये कितने माह का था करीबन? 5 माह का माशाल्लाह। ये बच्चा दिखाई। ये बच्चा मुझे अच्छा लगा। ये बच्चा दिखाइए। ये देखिए इसकी भी लेंथ लंबाई माशाल्लाह अच्छी है। देखिए और इसकी क्या डिमांड इमरान भाई? इसका 60,000। और ये फाइनल कितना? 55 का। मजीद की कमी पेशी हो जाए इंशाल्लाह माशाल्लाह। वो आगे वाला भी दिखा माशाल्लाह। ये वाला इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसका 55। ये फाइनल कर रहे हैं? 50 का। मजीद की कमी पेशी हो जाएगी तो चलें भैया आगे वाला जानवर ये दिखा। और इसकी क्या डिमांड है? ये देखिए माशाल्लाह पर वहाँ आ जाओ। ये देखिए ये भी 3-4 जानवर। इनकी पूछ उनसे क्या डिमांड है क्या नहीं। और इस तीनों की क्या मांग रहे हो? तीनों के? हाँ जी तीनों का 60। और ये फाइनल कितने का? 55। इसका लाइव वेट तकरीबन कितना होगा? 55 किलो इसका लाइव वेट होगा तकरीबन। इसमें तकरीबन 25 किलो से गोश्त ऊपर है। ये देख लें आप। इससे ये थोड़े देसी में हैं बाकी इसके वज़न वगैरह बस सब कुछ माशाल्लाह ठीक है। मैं भी आपको यहाँ आगे दिखाता हूँ। आप देख लें खुद भी इसको कमर पे हाथ लगा दें। ये देखें माशाल्लाह ये 55 कह रहा है। और इसकी ये देखें इसके कमर पे हाथ भी लगाएं माशाल्लाह। और इसके भी लगाएं। और ये भी देखें माशाल्लाह।
ये 55-55 हज़ार के तीनों हैं। मज़ीद कोई कमी पेशी इसमें हो जाएगी इमरान भाई? चलो कर लेंगे माशाल्लाह। आगे वाले भी दिखाएंगे। और इन तीनों की क्या डिमांड है? ये दोनों की क्या डिमांड है? हाँ जी 1,20,000। 1 लाख। मज़ीद कमी पेशी होगी इसमें इंशाल्लाह कर लें। और अच्छा एक दफ़ा अपना नंबर शेयर करें। 0312 0312 7898 7898 128। ये इमरान भाई का नंबर है जिस भाई को आप खुद से। मेरा भी नंबर वैसे चल रहा है 16 वाला भी 32 वाला का। इमरान भाई कुछ आपको लाट की लाट उठाना चाहिए तो फिर कितने के बन जाए? कितने जानवर कुल टोटल आपका लाट की उठाने चाहिए? 15 तो कितने की बन जाएगी लाट की लाट? फाइनल ये फाइनल बन जाएगी 55 हज़ार के माशाल्लाह। बाकी भी जानवर ये 55 हज़ार के फाइनल इमरान भाई का। जिस भाई को चाहिए अगर कोई पूरी लाट की लाट उठाना तो 55 हज़ार की बन जाएगी। ये इमरान भाई कह रहा है। ये देखें माशाल्लाह पूरी लाट है 55 हज़ार की। इसमें बड़े भी हैं छोटे भी हैं। मज़ीद कोई कमी पेशी इमरान भाई हो जाएगी इंशाल्लाह। फिर भी अगर कोई आ जाए तो चल 50 के फाइनल हो गए। कार्गो ऑल पाकिस्तान में फ्री है इमरान भाई के। जिस भाई के जब खुद इनसे रब्ता कर सकता है माशाल्लाह। यासिन भाई के पास और यासिन के पास बिल्कुल प्योर बच्चे हैं। इनसे भी पूछता हूँ कि क्या डिमांड है क्या नहीं माशाल्लाह। ये देखिए इसको बिल्कुल प्योर गुलाबी माशाल्लाह। ये देखिए बिल्कुल उसकी क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह। ये बिल्कुल प्योर क्वालिटी में इसकी लेंथ लंबाई देखें माशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम यासिन भाई। यासिन भाई क्या हाल है? ठीक हो गया माशाल्लाह। कितने जानवर हैं? 10-12 जानवर। सब तो पहले ये मुंह से धोंदा है या खीरा है? और इसकी क्या डिमांड है? 95 हज़ार। मज़ीद कोई कमी पेशी इसमें? इसकी लेंथ लंबाई देखें। इसका तकरीबन लाइव वेट कितना होगा? 60 किलो माशाल्लाह। इसके दोनों पासों गुलाबी है माशाल्लाह। बिल्कुल प्योर क्वालिटी में जैसे होता ना। ये देखें माशाल्लाह इसकी। और फाइनल ये कितने का दे दोगे? मज़ीद कोई कमी पेशी? सीधा मुँह का माशाल्लाह। मज़ीद कोई कमी पेशी हो जाएगी? कितने की होगा फाइनल? 85 का। चले ये दिखा। ये बच्चा मैं ये भी बच्चा चंगा माशाल्लाह। और इसकी क्या डिमांड करेंगे यासिन भाई? इसका 70 हज़ार। और ये फाइनल कितने का देगा? ये खीरा है दोनों है? खीरा है माशाल्लाह। ये देखिए कितने का फाइनल होगा? 65 हज़ार का। ये देखिए माशाल्लाह इसका नकोड़ा भी चेक करें। और लेंथ में ये 65 हज़ार का। और ये फाइनल कितने का हो जाएगा? 65,000। चलो एक दफ़ा अपना नंबर शेयर करें। 0317 426 944। ये यासिन भाई का नंबर है। जिस भाई को आप खुद इनसे रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सअप इसी नंबर पर। और वैसे मेरा नंबर भी 16 वाला भी चल रहा है 32 वाला भी। जिस भाई को आप मुझसे भी रब्ता कर सकते। इमरान भाई मेरे पास होता है और यासिन भाई मेरे साथ। और इसका ये देखे ब्लैक मुँह लेकिन नकोड़ा देखे इसका चेक करें। लेंथ लंबाई देखें माशाल्लाह। इसका थोड़ा सा बिरोन है मुँह बिरोन है। बाकी बिल्कुल इसकी लेंथ लंबाई देखें। और ये फाइनल कितने का होइएगा इमरान भाई? यासिन भाई 65 सही का। मज़ीद कोई कमी पेशी इसमें हुई है? ये मैं यहाँ से आपको दिखाता हूँ उसकी लेंथ का। और ये फाइनल कितने का दे दोगे? 60,000 रुपये। हाँ जी 60,000। मज़ीद कोई कमी पेशी हुई है? इंशाल्लाह भाई कहते हैं 60,000 का होइएगा। मज़ीद भी जो है इसका कितना वेट तकरीबन कितना होगा? 55-60 का। अच्छा यासिन भाई ये बताए कार्गो फ्री होगी? कार्गो फ्री हो। जिस भाई चाप कार्गो ऑल पाकिस्तान में फ्री होगी माशाल्लाह। चलें ये जानवर थे। और इसकी ये बिल्कुल प्योर क्वालिटी में। ये देख गुलाबी जो सबसे पहले ये खीरा है ना? खीरा बच्चा। ये देखिए ये इसकी। और इस बच्चे की क्या डिमांड कर रहे हैं? 75 हज़ार। ये फाइनल कितना कर देंगे? 70 का। मज़ीद कोई कमी पेशी होगी? दोनों पास गुलाबी हैं। ये बिल्कुल गुलाबी है इसके। मैं आप आँखों पे बाल उठाए दोनों पास। ये देखें दूसरे पास देखें। ये देखें बिल्कुल गुलाबी है। और मज़ीद की कमी पेशी हो जाएगी इसकी? चलो काट देंगे माशाल्लाह। ये भी दिखाएं। और इसकी क्या डिमांड है? ये भी गुलाबी है माशाल्लाह। 70। ये फाइनल कितना का देगा? 65 हज़ार का। मज़ीद की कमी पेशी इसमें हो जाएगी? जो भाई रब्ता करेगा। इसका तकरीबन लाइव वेट कितना होगा यासिन भाई? 55-60 किलो। और ये दूसरे वाला नंबर देखो। इसकी क्या डिमांड है यासिन भाई? 75 हज़ार। और ये फाइनल कितना का देगा? 70 हज़ार का। मज़ीद कोई कमी पेशी इसमें? ये मुँह से दो दांत है। इसका लाइव वेट कितना होगा यासिन भाई? 60 किलो माशाल्लाह। ये देखो। और ये भी जानवर देखें। ये भी ये खीरा है या दोनों यासिन भाई? खीरा। और इसकी क्या डिमांड कर रहे हो? 75। ये फाइनल कितने का दे? मज़ीद की कमी पेशी हो ये कि 70 हज़ार का। इसका लाइव वेट तकरीबन 65-70 किलो। ये इसमें 30 तो 35 किलो गोश्त है। और कह रहा है ये 70 हज़ार का फाइनल हो जाएगा। तो मैं आपको कमर बात लगा देंगे माशाल्लाह। चले आगे वाला भी दिखेंगे। और ये कितने का हो जाएगा? ये कितने का हो जाएगा? 70 का। मज़ीद की कमी पेशी हुई है? ये देखें। इसका लाइव वेट कितना होगा? 70-75 माशाल्लाह। वो दो जानवर है। ये भी दिखा दें। और इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं?
और इसकी क्या डिमांड है? ये लाखे में से हमने कोरा दिखा दे, ये देखो थोड़ा देसी में आ जाता है, लेकिन इसकी पशम ज़रा ज़्यादा है, लेकिन है पीड़ा। और इसकी क्या डिमांड है? इसका 75। और ये फाइनल कितना? 70 का। मजीद की कमी पेशी माशाल्लाह। और ये इस जानवर को दिखाऊँ, इसकी भी लेंथ लंबी और सबसे प्योर ये जानवर ये मैंने आपको दिखाया था, ये भी बिल्कुल प्योर क्वालिटी। और इसकी क्या डिमांड है? 90,000। और ये फाइनल कितने का? ये 85 का होगा। और मजीद कोई कमी पेशी इसमें? अच्छा, कोई लाट की लाट सुना तो यासिन भाई फिर कितने का दूँ? 65,000 के। तो नंबर शेयर करें 0317 426 944। ये यासिन भाई का नंबर है, जिस भाई को आप खुद इनसे रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप इसी नंबर में। वैसे मेरा नंबर 16 वाला भी चल रहा है, 32 वाला भी चल रहा है, जिस भाई को आप खुद मुझसे भी रब्ता करते हैं। और यासिन भाई भी मेरे साथ होता है, इमरान भाई भी मेरे साथ होता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। दूसरी वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।